आज मोर टे इच्छा है चूड़ा छुंग खायापी आम घर सन्ध्या बेले ये आम सब भाई भौणी थाऊ मिसिक एकाठी आम चूड़ा छुंग बन कर खाऊ और फीस्ट भी आम चूड़ा छुंग ही करूँ। तो आज जेहेतु इच्छा है चूड़ा छुंग बन खायापी पछ पिलादिन स्मृति गुड़ा सब मन पड़गला मो रुनिया मुझे सब करूँ। तो फास्ट कड़े तेल पकई पियाज भृसंग पत्र जीरा सब पकईदे पियाज को मन रखा उचित जे पूरा ड्राए है भाजी गुड़ कारण वाटर पार्ट जमी न रही ना आम चूड़ा छुंग बेस समय रखिपर। जेहेतु मो पाखे भजा बादाम था पकईदेली चूड़ा पकईदे हलदी पाउडर पकईदे कलर आसापी मैंने यहाँ लो टू मीडियम फ्लेम आपको पेसेंस टी रही भाजापी पड़ो कारण ये समय लगे। तापर मुड़िया चूड़ा भजा पूरा रेडी आम सब देली सार मुझे समस्त सन्ध्या बेल चूड़ा भजा खाइलु। चूड़ा भजा बहुत टेस्टी।